राम राम सभी भाइयों को। सुबह सुबह उठकर आज सबसे पहले देखते हैं अपनी शक्ल और उसके बाद देखते हैं तो साथ वाले रूम में बैठी थी मिक्को, जो कि आराम से बेड पे बैठी हुई होती है। मिक्को से मिलने के बाद मैं चला जाता हूँ किचन में, जहाँ मुझे पता चलता है भाई ने काट रखा था पपीता, वो बना रहा था शेक, तो उसकी प्लेट से चुपके से मैं निकाल लेता हूँ एक दो पीस और वो खा के मैं चला जाता हूँ दूसरे रूम के अंदर, जहाँ बेला आराम से बैठ के देख रही थी टीवी। बेला से मिलने के बाद बेला हो जाती है बहुत ज्यादा खुश, तो बेला के साथ करता हूँ थोड़ा टाइम स्पेंड। थोड़ी ही देर में स्टार्ट हो जाती है बारिश, तो मैं चला जाता हूँ छत पर, जहाँ जाके लेता हूँ बारिश का मजा। तभी मुझे ऊपर से कुछ आवाज आ रही होती है, तो मैं देखने जाता हूँ तो मुझे पहले तो कोई नहीं दिखाई देता। थोड़ी सी आगे जाने पे मुझे दिखते हैं भाई, जो कि टाइल लगाने में बिजी थे, और इनमें से एक भाई आराम से खड़ा था जो कि छुपके मुझे देख रहा था। तो मैं भाई को भी बोल देता हूँ काम करने के लिए, और बारिश का मजा लेते हुए मैं भाइयों से करवाता हूँ काम। भाई भी अपने बारिश में आराम से काम कर रहे थे। उसके बाद मैं चला जाता हूँ नीचे, जहाँ पे जाके मैं देखता हूँ तो आज बेला अलग ही स्टाइल में बैठी थी। बेला आराम से बैठ के ले रही थी बारिश का मजा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें।